अच्छा ये हमें जी कछुआ हिट हो गया और काफ़ी कोई बड़ा कछुआ है, ये तंग कर रहा है, काफ़ी टाइम से रील चलाई जा रहा है। राड देखें आप कैसे बेंड हो रहे हैं, भाई निकालने की कोशिश कर रहे हैं इसको, काफ़ी देर से लगे हुए। तो अब जो है ना नीचे बैठ गया, फिर अभी ऊपर आया था, अभी फिर नीचे बैठ गया, काफ़ी टाइम से तंग कर रहे हैं, निकालने की कोशिश कर रहे हैं। डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। मुसलसल कोशिश किए जा रहे हैं भाई निकालने की, लेकिन केचुआ ज़रा सा आ गया था फिर गरारी चलने शुरू हो जाती है, इतना ज़ोर मांगता है वो। बस अभी करीब आ रहा है, दिखाते हैं आपको। ये आ गया है, ये करीब आया, अभी दिखाते हैं आपको। बाकी आप बहुत प्यारा मौसम आज, आगे लड़के एंजॉय कर रहे हैं, ये नहाई जा रहे हैं। ये आ रहा है कैसे, ये आ रहा है। अड़ा भी था साथ, वो भी साथ ही है और साथ केचुआ भी है, दोनों चीज़ें हैं, तो इनका वज़न इसलिए ज़्यादा है। देखते हैं अभी क्या निकलता है अंदर से। देखें जी ये पूरी बला निकल आई है अंदर से ना, इसको बैक साइड से हीट हुआ है, ये इसलिए ज़्यादा जोर लगा रहा था, तो ये आगे की तरफ जोर लगा रहा है। ये देखिए ज़रा, ये देखिए ज़रा, ये बाहर आएगा, देखिएगा ज़रा इसका साइज चेक करें, पूरी बलाया ये तो। बैठ गया नीचे ज़मीन पे, अब वो ऊपर ही नहीं आ रहा। भाई मुसलसल मशक्क़त करते हुए, देखें ज़रा राड चेक करें आप किस तरह से बेंड हो रहा है, ये कितना वज़न मांग रहा है। ये देखें अड़ा भी आया साथ और केचुआ भी अभी आ रहा है, वो बाहर की तरफ नहीं आ रहा। कोशिश कर रहे हैं मुसलसल निकालने की। बैक से हुक हिट हुई है उसको, इसलिए ज़्यादा ज़ोर मांग रहा है, और है भी साइज़ भी काफ़ी बड़ा उसका। गरारी लूज रखी बाहर ही निकल रहा है।
प्यारा मंजर है आज रावल डैम का। मार्की वाली साइड पे बैठे हुए हैं, ये देखिए आप। तकरीबन क्लोजिंग ही कर रहे थे हम, टेंट वगैरह उतार दिया सब कुछ, तो केचुआ लग गया है, इसने तंग किया हुआ। अभी ये रॉड लगे हुए हैं। नहीं इससे मोटी होती है, हाथ पे खुदती नहीं है, ये हाथ में बढ़ेगी ठीक है ना, मोटी हाथ पे नहीं लगती। नाले राड भी तोड़ना निकाल ना फजूल दी। हां दस्ती कड़ाक मारदा नहीं है यार। तो लेके जाओ उधर, वो मिट्टी है इधर बाहर आ जाए। सामने बच्चे मौसम एंजॉय कर रहे हैं, नहा रहे हैं, फुल मज़े चल रहे हैं। बहुत ज़ोर मांगता, बहुत ज़ोर मांग रहे हो। पहले मैंने भी हाथ से ही पकड़ा हुआ था इसको।